singular point of a function. If a function f of z is felt to be analytic at a point z naught, but is analytic at some point in every neighborhood of z naught, then the point z naught is called a singular point or singularity of the function f of z. अगर एक कॉम्प्लेक्स वैल्यूड फंक्शन f of z किसी पॉइंट z नॉट पर एनालिटिक ना हो, लेकिन उस पॉइंट के तमाम नाइबरहुड्स के कुछ पॉइंट्स पर एनालिटिक हो, देन द पॉइंट z नॉट इज कॉल्ड अ सिंगुलर पॉइंट और सिंगुलरिटी ऑफ द फंक्शन f of z. फॉर एग्जाम्पल, लेट f of z equal to 1 divided by z, then its derivative f dash of z equal to minus time 1 divided by z square. Clearly ye jo function hai ye zero par differentiable nahi hai, that is f dash of 0 equal to minus time 1 divided by 0, which is equal to undefined. Now let this is our z plane aur ye hamare paas iska real axis hai, and this is called imaginary axis, aur is point origin ko humne z naught kaha, z नॉट इक्वल टू जीरो, और जो फंक्शन f ऑफ z है वो जीरो पर डिफरेंशिएबल नहीं है. इट मीन्स दैट कि जो फंक्शन f ऑफ z है वो z नॉट इक्वल टू जीरो पर एनालिटिक भी नहीं है. फॉर एग्जाम्पल, दिस इज अवर नाइबरहुड ऑफ z नॉट. क्लियरली f ऑफ z जो है वो इस नाइबरहुड के एवरी पॉइंट पर डिफरेंशिएबल है एक्सेप्ट z नॉट इक्वल टू जीरो पे, और z नॉट इक्वल टू जीरो के अलावा हर एक पॉइंट पर एनालिटिक भी है. सो वी कैन से दैट z नॉट इक्वल टू जीरो इज द सिंगुलर पॉइंट ऑफ द फंक्शन f ऑफ z. हिंस द सिंगुलर पॉइंट ऑफ f ऑफ z इक्वल टू 1 ओवर z इक्वल टू जीरो. और दूसरा ये कि सिंगुलर पॉइंट हर एक फंक्शन के ज़रूरी नहीं है कि हो. फॉर एग्जांपल, अगर मैं फंक्शन ले लूँ f ऑफ z इक्वल टू z स्क्वायर प्लस z, क्लियरली ये जो फंक्शन है ये पूरे इंटायर कम्प्लेक्स प्लेन में एनालिटिक है, इसके कोई भी सिंगुलर पॉइंट नहीं है. और इसी तरह अगर मैं एक फंक्शन ले लूँ f ऑफ z इक्वल टू z डिवाइडेड बाय z प्लस 1 z minus 3, तो clearly z is equal to minus 1 and z is equal to plus 3 are the singular points of the function f of z. और इसी तरह ऐसे function भी हो सकते हैं कि जिनके infinite singular point हो. For example, f of z equal to 1 divided by cos of z, so here z is equal to 2n plus 1 pi by 2, where n belong to set of integers. ये वो तमाम पॉइंट्स हैं, इनफाइनाइट पॉइंट्स हैं जो कि इस फंक्शन f of z के लिए सिंगुलर पॉइंट्स हैं. थैंक यू.